एक युवा लड़का अपने सामान के साथ बाजार में टैक्सी का इंतजार कर रहा है। तभी एक टैक्सी आती है और वो अपने घर की ओर चल देता है। उसने देखा कि रास्ते में एक बूढ़ी औरत सड़क पार कर रही थी। तभी अचानक से एक बाइक वाला उस बूढ़ी औरत को टक्कर मार देता है। युवा व्यक्ति तुरंत टैक्सी से उतरकर एम्बुलेंस को कॉल करता है। वो देखता है कि वो बूढ़ी औरत पूरी तरह से क्षतिग्रस्त है। वो तुरंत उसे अपने हाथों में उठाकर सड़क के उस पार ले जाता है। तब तक एम्बुलेंस आ जाता है और वो व्यक्ति उस बूढ़ी औरत को अस्पताल की ओर ले जाता है। अस्पताल पहुंचते ही वो एम्बुलेंस से नीचे उतरता है और जल्दी से उस औरत को डॉक्टर के पास ले जाता है। फिर सभी डॉक्टर मिलकर उस बूढ़ी औरत का इलाज करते हैं और वो बिल्कुल पहले जैसी हो जाती है। बूढ़ी औरत को वहां से उठाया जाता है और वह अपने घर की ओर चली जाती है। फिर वो बूढ़ी औरत उस युवा को दिल से ढेर सारी दुआएं देती है